बेवजह न जाने क्यों उसने दूरी कर दी, कि बेवजह न जाने क्यों उसने दूरी कर दी, बिछड़ के मोहब्बत ही अधूरी कर दी, मोहब्बत ही अधूरी कर दी। मेरी किस्मत में गम है तो क्या हुआ, कि मेरी किस्मत में गम है तो क्या हुआ, खुदा ने उसकी ख्वाहिश तो पूरी कर दी, खुदा ने उसकी ख्वाहिश तो पूरी कर दी। हसरत है सिर्फ तुम्हें पाने की और कोई ख्वाहिश नहीं इस दीवाने की, सिकवा मुझे तुझसे नहीं खुदा से है, क्या ज़रूरत है तुम्हें इतना खूबसूरत बनाने की।